काम भी नहीं हो पा रहा है। चलो छत पे चलते हैं। ठीक है, आज का मौसम काफ़ी अच्छा है। मौसम तो ये हमारा छत का व्यू है। पर लग रहा है धूप निकलने वाली है काफ़ी तेज आज। मेरा तो गला भी ख़राब हो गया बुखार के चक्कर में। दवाई लिए, थोड़ा आराम मिला है, ठीक हो जाएगा थोड़ा जल्दी। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बहुत कम सब्सक्राइब हुए हैं चैनल, सपोर्ट कीजिए चैनल को मेरे। आज का ब्लॉग कुछ ज़्यादा खास ब्लॉग नहीं है, क्योंकि जॉब के साथ ब्लॉग बनाना बहुत ही कठिन है। तो जब टाइम मिलता है तभी ब्लॉग बनाना पड़ता है मुझे, या तो इवनिंग में या फिर मॉर्निंग में, यही वो टाइम मिलता है बस। और बाकी टाइम बस ऑफिस पे रहता हूँ। चलो दवाई का टाइम हो गया मेरा ना, दवाई ले लेता हूँ। अभी बुखार हो रहा है ना काफ़ी, तो दवाई ले लेता हूँ। अभी दवाई का टाइम हो गया मेरा। मुझे क्या, सबको ही हो रखा है घर में बुखार, पापा को, मम्मी को, भाई को, मुझे, शायद सबको वायरल बुखार हुआ है। चलो अच्छा, दवाई ले लेता हूँ, फिर आता हूँ गाइस। पानी गर्म कर लेता हूँ थोड़ा दवाई के लिए ना इस टाइम। फिर दवाई पानी गर्म के साथ ही लेनी चाहिए। ये देखिए, मैं पानी गर्म कर रहा हूँ इस थोड़ा सा। प्लीज़ थोड़ी ब्लॉग में मिस्टेक होएगी, क्योंकि ज़्यादा पहले मैंने ब्लॉग बनाया नहीं ना, मेरी स्टार्टिंग है ब्लॉग बनाने की। थोड़ी बहुत गलती होगी तो प्लीज़ समझ जाना। हेलो गाइस, मैंने दवाई ले ली है, तो मेरा ऑफिस का टाइम हो रहा है, तो मुझे ऑफिस के लिए निकलना पड़ेगा। ठीक है, ऑफिस जाके ब्लॉग स्टार्ट करते हैं दोबारा। ये मैं बैग ले लेता हूँ अपना, ऑफिस का निकलना है जल्दी। मैंने बैग ले लिया है अपना ऑफिस के लिए, और मास्क लगा लिया। प्लीज़ आप भी मास्क लगाया करो, अभी कोरोना गया नहीं है। चलते हैं अब। हेलो गाइस, वेलकम बैक। मैं ऑफिस आ चुका हूँ फ़िलहाल, और ऑफिस में काफ़ी सामान फैला हुआ है ऑफिस में राखी की वजह से, क्योंकि सभी बहनें अपने भाइयों को राखी भेज रही है, और बहुत सारी बुक करनी पड़ती है। ऑफिस पर आ गए, देख चुके हैं ऑफिस है मेरा। चलो थोड़ा काम कर लेता हूँ मैं फ़िलहाल ऑफिस का, थोड़ी देर बाद मिलते हैं। ओके, थोड़ी देर बाद मिलते हैं गाइस, फिर से स्टार्ट करेंगे ब्लॉग। कंटिन्यू रखूँगा मैं अपना ब्लॉग आज। ये देखिए गाइस, सभी बहनें अपने भाइयों को राखी भेज रही है। कोई देहरादून भेज रहा है, कोई गुड़गांव भेज रहा है, मतलब पूरी कंट्री में, इंडिया में सभी जगह भेज रहे हैं बहनें अपने भाइयों को राखी। जिससे मिल पाना नहीं हो रहा है कोरोना टाइम में, वो कोरियर के थ्रू राखी भेज रहा है।